साहब देखो मैं आ गया। यहाँ नौकर मालिक को गहरी नींद सुलाकर मालकिन से कहता है, मालकिन आपके कहने पर मैंने ये काम कर दिया, अब मुझे मेरे पैसे दे दो। मालकिन बोलती है, ये ले पैसे और अब इसको ठिकाने लगा दे। फिर नौकर पूछता है, अपने मालिक के साथ ऐसा क्यों किया? मालकिन बताती है, मैं अपने बॉयफ्रेंड से प्यार करती हूँ और इससे शादी तो मैंने सिर्फ पैसों के लिए की थी। इसके बाद जो हुआ उससे पहले। मैं तुम्हारे साथ हूँ हे भक्त, यदि तुम सच में मेरी कृपा चाहते हो तो इस वीडियो को लाइक करो और 10 भक्तों तक इसे जरूर भेजो। तभी अचानक मालिक उठ जाता है और नौकर से कहता है, मुझे सब सच्चाई पता चल गई है, तुम पुलिस को बुलाओ।